हेलो गाइस, आपको अरुण ब्लॉगर में स्वागत है गाइस। गांव से फ़ोन आया है कि एक साइकिल में सांप बच गया है, उसे किसी तरह छुड़ाना है गाइस। ये देखिए गाइस, बहुत बुरी तरह ये बच गया है। ये कैसे निकलेगा किसी को नहीं पता है गाइस। गांव के 2-4 लोगों को बुलाएंगे तभी ये साइकिल में से बाहर आएगा। ऐसा आ गए हैं, गाँव के काफ़ी लोग आ गए हैं। अब साइकिल को किसी तरह निकालेंगे, साइकिल के चक्के को निकालेंगे गाइस किसी तरह, और तभी ये बाहर आ पाएगा। उसी का इस चेन में ये बाझा हुआ है, इस चेन में बाझा हुआ है। कैसे निकलेगा किसी को नहीं पता है। ये धमीना है गाइस, और एक आदमी को काट भी लिया है। ये बाझ गया, अभी चक्के को खोलेंगे गाइस तभी ये बाहर निकलेगा।